सो हेलो माई ब्यूटिफुल व्यूवर्स कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब अच्छे हो गए और मैं भी एकदम अच्छी हूँ तो स्वागत है आप सभी का आज मेरे नए ब्लॉग में तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ साबुदाना के पापड़ जो कि अब चैत्र महीना चल रहा है मतलब कि अब नवरात्रि भी चल रही है तो व्रत उपवास में खाने के लिए लोग आ... समर में ये सब ज़्यादातर बनाते हैं तो मैंने सोचा चलो आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करूं और हम टोमेटो फ्लेवर के साबूदाना पापड़ बनाएंगे आज तो उसके लिए मैंने यहाँ एक किलो जितना साबूदाना को रात को पलाड़ के रख दिया था कुकर में तो सुबह ये फूल चुके हैं आप देख सकते हैं उसके साथ हमें वन के टमाटर लेना है टमाटर हमें पके हुए लेने हैं एकदम और साबुदाना आप देख सकते हैं जितने डूब चुके उतना ही पानी डाल के हमें इसे बॉईल करना है धीरे धीरे हम थोड़ा थोड़ा डाल के पानी ऐड करते जाएंगे जितनी ज़रूरत होगी उतनी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा घोल मैंने दो बर्तन में डिवाइड किया है ज़्यादा हो चुका था इसीलिए तो इसमें ज़्यादा कुछ डालना नहीं होता है सिर्फ़ साबूदाना को भिगे हुए होते उसको बॉईल करना रहता है ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक और उसमें हमें एक के जी जो हमने टमाटर लिए थे उसको बॉईल करके उसकी प्यूरी बना ली थी मैंने और इस प्यूरी को हम दोनों बर्तन में डालेंगे डिवाइड करके आधा आधा ताकि एक समान घोल बन जाए हमारा और इसमें आप स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और जीरा डाल सकते हैं फ्लेवर वाला बनाने के लिए और कुछ ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती है तो यहाँ पर मेरा घोल रेडी हो चुका है ऑलमोस्ट मैंने थोड़ा सा वीडियो कट कर दिया था ज़्यादा लंबा हो चुका था इसीलिए सो so, यहाँ रेडी है हमारा घोल और पीछे आप देख सकते हैं मैंने वो कागज़ बिछा दिया है प्लास्टिक वाला ये आपको प्लास्टिक में ही बनाना पड़ेगा क्योंकि कपड़े में ये चिपक जाता है सो so, जा, जैसे जैसे हम इसको फैलाते जाएंगे वैसे वैसे ये ठंडा होने लगता है ऑटोमेटिकली तो घबराने की कोई बात नहीं है हम सारे घोल को इस तरीके से चम्मच की हेल्प से आप वीडियो में देख रहे हैं उसी तरह से हमें इस तरीके से पापड़ को फैलाना है और सारे पापड़ को प्रिपेयर कर लेना है आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरीके से कर रही हूँ ये में आ, मोटे वाले साबूदाने होते हैं उसको मुझे अच्छा लगता है तलते हैं ना जब हम इसको फ्राई करते हैं तो साबूदाना का जो क्रंच होता है वो मुंह में आता है तो बड़ा अच्छा लगता है बाकी कई लोग इसको पीस के भी करते हैं साबूदाना को मिक्सी में पीस लेते हैं लेकिन मैंने पूरे आँखें के आँखें सबुदाने इधर रखे हैं तो आप देख सकते हो मैंने फैला लिया है सारा का सारा घोल तो पापड़ हमारे रेडी हो चुके हैं तो दो तीन घंटे के बाद मैंने पंखे के नीचे ही सुखाए थे फिर भी आप देख सकते हो अच्छे से सूख चुके हैं तो इसे हमें उलट पुलट कर देना है उलट पुलट करके भी हम ओवर नाइट पंखे के नीचे थोड़े से गीले रहते थे तभी हमें इसे उलट पुलट करना है ताकि ये आसानी से निकल जाए वरना ड्राई हो जाएगी तो निकलने में बहुत दिक्कतें आ सकती है तो थोड़े से गीले हैं तभी हम इसे उलट पुलट कर देंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से सूख जाए और चिपके भी ना तो यहाँ पर मेरे वन के जी के साबुदाना जो थे मैंने मोटे वाले थोड़े से पापड़ बनाए हैं आप चाहे तो पतले वाले भी बना सकते हो लिक्विड ज़्यादा रखना है मतलब आपको पानी डाल के तो धूप में मैंने दो घंटे के लिए कड़ी धूप में चुकाया था आप देख सकते हो इसकी आवाज़ पहुँचा सकते हो आप कितना क्रंच हो गया है इतना अच्छा ये बनता है और खाने में भी, भी इतना टेस्टी लगता है ना आप जरूर से ट्राई करें तो अब लाइव डेमो करते हैं हम चलो तल के भी देखते हैं कि कैसे बने हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने तेल ले लिया है एक बर्तन में और जब तक हमारा तेल गरम होता है आप देखिए ये सूख जाने के बाद ना एकदम ही ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं बहुत अच्छे लगते हैं प्यारे प्यारे बाजार से तो कई गुना अच्छे बनते हैं और इतने टेस्टी बनते हैं ना घर पर कि आप घर पर ही बनाना का सोचोगे एक बार बनाओगे ना तो बार बार घर पे बनाओगे सब मेरा गारंटी है तो यहाँ हमारा तेल आ चुका है गर्म हो चुका है मीन्स की तो आराम आराम से हम धीमी आंच पे तल लेंगे सारे पापड़ को और ध्यान रखना है इसमें हमने टमाटर डाले हैं इसीलिए थोड़ा सा उड़ता है ये मतलब जलने का वो धुआं निकलता है घबराने की कोई बात नहीं है टमाटर की वजह से ऐसा होता है तो मिशन हमारा सक्सेस हो चुका है यहाँ पर हमारे पापड़ बहुत अच्छे से फूल चुके हैं तो मेरा जो मेहनत है वो सक्सेस हुआ है यानी कि तो बहुत खुश हूँ मैं कि मेरे अच्छे से पापड़ फूल चुके हैं तो आप भी ज़रूर बनाए और आपको ये रेसिपी का वीडियो कैसा लगाए मुझे कमेंट करें और अच्छा लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी करें चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहे तो फ्रेंड्स चलो अब हम इसे ठूँस भी लेते हैं ताकि हमें पता चले कि खाने में भी कैसा लगता है कई कई लोग बोलते हैं कि वीडियो में तो अच्छा दिखता है लेकिन कभी कभी खिलाओ तो पता चलेगा कैसा लगता है तो उन सभी मेरे प्यारे दोस्तों को मैं इन्वाइट करती हूँ कि आप लोग ज़रूर आना मेरे साबुदाना के पापड़ खाने सो बहुत यम्मी बने थे टेस्टी बने थे और आप इसकी आवाज़ सुनो आवाज़ से ही पता चलता है कि कितने क्रंची लग रहे हैं तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए बनाए फ्रेंड्स जय श्री कृष्ण एंड जय माता जी सभी को तो आप भी बनाएं और मजा लीजिए और मुझे कमेंट करिए कि आपके पापड़ कैसे बने थे तो मिलेगी नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए सी यू टाटा